हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक टू माय चैनल कोमल की दुनिया। ये फ्लॉलेस फेशियल हेयर रिमूवर है। ये मैंने फ़्लिपकार्ट से परचेज़ किया है, जिसकी प्राइस मुझे 289 पड़ी है। और ये इसके साथ एक चार्ज केबल भी दिया गया है, जिससे आप इसे चार्ज कर सकते हो। तो ये तो मुझे काफ़ी पसंद आया। और यहाँ पे देखिए, मैं हाथ में थोड़ा यूज़ करके भी दिखा रही हूँ, जो कि इफ़ेक्टिव है। और मैंने फेस पे भी यूज़ किया है इसे बाद में, जो मैंने वीडियो नहीं लिया है। ये काफ़ी अच्छा था। फेशियल हेयर रिमूव हो जाते हैं छोटे छोटे। आपको अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।